हेलो व्यूअर्स, HVAC सिंप्लीफाइड ऑनलाइन ट्रेनिंग चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है रेफ्रिजरेंट्स जो कि हमारी बेसिक और फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है HVAC सिस्टम के लिए। HVAC और रेफ्रिजरेशन के लिए हमारे बेसिक फंडामेंटल है रेफ्रिजरेशन साइकिल, जिसके लिए हम रेफ्रिजरेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए सबसे पहले रेफ्रिजरेशन साइकिल जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि व्हाट इज़ ए रेफ्रिजरेंट एंड हाउ डज इट हेल्प्स इन आवर एयर कंडीशनिंग सिस्टम, कि रेफ्रिजरेंट क्या है और हमें इसके कैसी मदद लेनी चाहिए। तो आइए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि रेफ्रिजरेंट होता क्या है। रेफ्रिजरेंट एक सिंगल या मल्टीपल पदार्थ का मिश्रण होता है। रेफ्रिजरेंट जो कि क्लोज लूप रेफ्रिजरेशन साइकिल में इस्तेमाल किया जाता है। रेफ्रिजरेशन साइकिल के दौरान कोई भी रेफ्रिजरेंट अपना फेस चेंज करता है लिक्विड और गैस के द्वारा। रेफ्रिजरेंट एक केमिकल कंपाउंड होता है जिसके केमिकल कॉम्पोजिशंस होती हैं हाइड्रोजन, कार्बन, क्लोरीन एंड फ्लोरीन। इसे फ्यूरियन रेफ्रिजरेंट भी कहा जाता है। इन केमिकल कॉम्पोजिशंस के बेसिस पर इन्हें 3 नामों में बांटा गया है, जिसे CFC, HCFC, HFC रेफ्रिजरेंट भी कहा जाता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। आइए अब हम देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ रेफ्रिजरेंट। रेफ्रिजरेंट के मोस्ट कॉमन टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टीज क्या है। रेफ्रिजरेंट्स को एज़ोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट और जियोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट्स में बांटा जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे एज़ोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट किसे कहते हैं। एज़ोट्रॉपिक मिक्सचर आर मिक्सचर्स ऑफ 2 or more refrigerants whose vapor and liquid phase retain identical composition over a wide range of temperature। किसी भी 2 या उससे ज़्यादा रेफ्रिजरेंट के मिक्सचर को जिसके वेपर और लिक्विड फेस आइडेंटिकल कॉम्पोजिशन होते हैं एट द वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर, उसे एज़ोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। यानी किसी 2 या अन्य रेफ्रिजरेंट के मिक्सचर पर इनके वेपर स्टेट और लिक्विड फेस आइडेंटिकल कॉम्पोजिशन होते हैं। एज़ोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट होता है। यहाँ आप देख सकते हैं एज़ोट्रॉपिक मिक्सचर के 2 एग्जाम्पल, जिसे R502 और R503 कहा जाता है। R502 R22 और R115 का मिक्सचर होता है। R503 रेफ्रिजरेंट R23 और R13 का मिक्सचर कहा जाता है। आइए अब हम देखते हैं सेकेंड टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट, जिसे जियोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। किसी भी 2 या उससे ज़्यादा के रेफ्रिजरेंट मिक्सचर्स जिसकी कॉम्पोजिशन लिक्विड फेस और वेपर फेस में डिफरेंट होते हैं। जियोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट सेम बॉइलिंग पॉइंट पर नहीं होते हैं। जियोट्रॉपिक रेफ्रिजरेंट के एग्जाम्पल है R404A, R407C, R410A। आइए अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ रेफ्रिजरेंट्स, यानी रेफ्रिजरेंट जिनके केमिकल कॉम्पोजिशंस के द्वारा जाने जाते हैं। CFC, HCFC और HFC रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। आइए अब हम इन तीनों रेफ्रिजरेंट को डिटेल में जानेंगे, क्योंकि इनका जानना हमें आवश्यक होता है। जो CFC, HCFC और HFC रेफ्रिजरेंट हम क्यों यूज़ करते हैं और क्यों नहीं यूज़ करते हैं, आइए अब हम ये डिटेल में जानेंगे। जैसे कि हमने पहले देखा था रेफ्रिजरेंट के टाइप्स होते हैं, अभी हम CFC रेफ्रिजरेंट को डिटेल में जानेंगे। कार्बन, फ्लोरीन और क्लोरीन का मिक्सचर को CFC रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। CFC रेफ्रिजरेंट जिसे पॉपुलरली R12 कहा जाता है, जिसका ओजोन डिप्लीशन सबसे ज़्यादा होता है। CFC रेफ्रिजरेंट जो कि पहले यूज़ किया जाता था, आज ये रेफ्रिजरेंट बैन हो चुका है। किसी भी देश में CFC रेफ्रिजरेंट इस्तेमाल करने की अनुमति नहीं दी जा चुकी है। ये कंप्लीटली तौर पे बैन हो चुका है।
सेकेंड टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट जिसे HCFC रेफ्रिजरेंट कहते हैं, जो हाइड्रोजन, कार्बन, फ्लोरीन एंड क्लोरीन केमिकल का कॉम्पोजिशन होता है। इसे R22 रेफ्रिजरेंट भी कहा जाता है, जिसका ओजोन डिप्लीशन रेटिंग 0.05 है। R22 रेफ्रिजरेंट काफ़ी सालों से काफ़ी मात्रा में HVAC और रेफ्रिजरेशन इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जा रहा है। R22 रेफ्रिजरेंट भी अभी काफ़ी देशों में बैन किया जा चुका है। R2 रेफ्रिजरेंट की यूज़ करने की अभी अनुमति किसी भी HVAC इंडस्ट्री में नहीं दी गई है। ये कम्प्लीटली ये रेफ्रिजरेंट भी बैन हो चुका है। HFC रेफ्रिजरेंट, हाइड्रोजन, फ्लोरीन एंड कार्बन। आज HVAC और रेफ्रिजरेशन इंडस्ट्री में HFC रेफ्रिजरेंट का इस्तेमाल किया जा रहा है। ये काफ़ी तौर पे पाया जाता है डिफरेंट कॉम्पोजिशंस में। इस रेफ्रिजरेंट पे अभी किसी भी तरीके का बैन नहीं है। HFC रेफ्रिजरेंट का ज़ीरो ओजोन डिप्लीशन पोटेंशियल है, इसीलिए ये काफ़ी तौर पे यूज़ किया जाता है, जिसे हम आम भाषा में R410A और R134A कहते हैं। R22 रेफ्रिजरेंट को इन्हीं दो रेफ्रिजरेशन से रिप्लेस किया जा चुका है।